क्या आप जानते हैं भारत दुनिया का पहला देश है जिसने बिजली से चलने वाली डबल स्टैक कंटेनर मालगाड़ी चलाई। इस ट्रेन में एक नहीं बल्कि दो कंटेनर एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं, जिससे क्षमता दोगुनी हो जाती है। इसके लिए इंडियन रेलवे ने खास लो फ्लोर वैगन बनाए और ओवरहेड तारों की ऊंचाई लगभग 7 मीटर तक बढ़ाई। इससे माल ढुलाई का खर्च लगभग 40% तक कम हो जाता है और सामान तेजी से बंदरगाहों से फैक्ट्रियों तक पहुंचता है। आज ये ट्रेनें मुख्य रूप से वेस्टर्न डेडिकेटेड